साथियों, आज दिवाली है तो मेरी माँ भैया से कहती हैं कि वैसे तो तू बहुत बड़ा आर्टिस्ट बनता है, आज दिवाली है तो तू अपने घर में एक रंगोली बनाकर दिखा, हम भी तो देखें तेरी आर्ट को। तो साथियों, भैया कहते हैं ठीक है, आज मैं घर पर ही रंगोली बना देता हूँ। और भैया कलर लेकर रंगोली बनाने लग जाता है। दोस्तों, ये वीडियो कल की है और कल मैं अपलोड नहीं कर पाई तो आज कर रही हूँ। और साथियों, मुझे मेरे भैया पर पूरा विश्वास है। और साथियों, भैया पूरे जी जान से मेहनत कर रहे हैं और अब भैया की रंगोली बनने वाली है। लेकिन उससे पहले रुक जा बच्चे, मैं शेरा वाली माता हूँ। तू मेरी वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर और कमेंट में जय माता दी लिख, मैं तेरे सारे दुख दर्द दूर कर दूंगी, ये मेरा वचन है। तो साथियों, रंगोली बनकर तैयार है। आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना।